हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे। और जैसे कि आप मुझे देख सकते हो, मेरे बोलने से ही पता लग रहा होगा कि मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ। पता नहीं यार, एक हफ्ते से कोल्ड चला हुआ है, अभी भी जाके ठीक नहीं हो रहा है। बहुत दिक्कत आ रही है, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। दवाई भी खाई मैंने, बट उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा मुझे। और अब होगी सुबह तो उठ गई हूँ, गर्म पानी पी रही थी क्योंकि सुबह सुबह गले की ना बैंड बजी होती है, बात करने का भी दिल नहीं होता है मेरा। इतना सूख के होता है मेरा पूरा माउथ बहुत बुरी तरह। तो बस सुबह सुबह मैं सोचे गरम गरम पानी का गिलास पीती हूँ और फिर उसके बाद रसोई का काम करती हूँ। फिर रौनित को उठाती हूँ क्योंकि रौनित के पापा तो चले गए हैं कल घर। ऐसा ऐसा वैसे ऐसा होता था सुबह सुबह कि मैं रसोई का काम कर देती थी और वो रौनित को तैयार कर देती थी, तो हमारा काम डिवाइड हो जाता था। बट आज मेरे को दोनों काम करने हैं और 7:30 हो गए हैं। आज मेरे से सुबह उठा ही नहीं जा रहा था। मेरे को लगता है रात को शायद में भी फीवर भी आ गया होगा मुझे। एक मिनट। तो फिर सॉरी। तो मैं रात को ना फीवर भी आ गया होगा, तो मेरे से सुबह उठा नहीं जा रहा था। ऐसे मैं उठ जाती हूँ, मतलब 6:30 के अराउंड उठ ही जाती हूँ मैं। बट सुबह मेरा दिल ही नहीं कर रहा था उठने का, और मैं उठी भी हूँ 7:10 पे उठी हूँ। तो फिर रो रो के उठ जाती हूँ यार, अब नहीं उठी तो फिर काम सारा पीछे हो जाएगा। और अब हो गए हैं 7:30। आज मुझे कुछ ज़्यादा बनाना नहीं है। मैंने सोचा कि रोहन के लिए मैं गोभी का पराठा बना दूंगी और फ्रूट्स डाल दूंगी, क्योंकि वो लंच बहुत कम करता है स्कूल में, फिर वो सारा लंच वेस्ट जाता है। तो फिर मैंने सोचा कि आज उसके लिए मैं गोभी का पराठा डाल दूंगी और वो फ्रूट्स डाल दूंगी साथ में। तो चलती हूँ अब रसोई की तरफ। पानी मैंने गर्म करने के लिए लगा दिया उसको, और अब फिर उसको जब वो उठेगा उसको मैं 8 बजे उठाती हूँ। 8 बजे उठा के फिर उसी का काम स्टार्ट करती हूँ सारे का सारा। तो मैं सोच रही हूँ कि अब मैं उठ ही जाती हूँ, क्योंकि 7:30 हो गए। ऐसा ना हो कि मैं लेट हो जाऊँ और फिर सारा काम आगे पीछे हो जाता है और ये स्कूल के लिए लेट हो जाए तो फिर बहुत पंगा पड़ता है मेरे को। सुबह सुबह स्कूटी भी फास्ट चलाना मेरे को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि 9 बजे जाती हूँ मैं आजकल। मतलब 9 बजे रोनित का स्कूल आजकल। सुबह इतनी ट्रैफिक है ना, क्योंकि 9 बजे ऑफिस वालों का टाइम होता है। तो मतलब लोगों ने इतनी मारो मार चलाई होती है ना सुबह, कोई लाइटें फॉलो नहीं करता है, कुछ नहीं करता है, मतलब सबको भागा दौड़ी होती है। बट क्या करें अब। तो फिर मुझे थोड़ा डर लगता है, क्योंकि रोनित होता है साथ में, तो मुझे थोड़ा डर लगता है। और सुबह ठंड भी होती है, तो वैसे तो मैंने जैकेट पहनी होती है, खुद भी इसको भी पहना आई होती है, बट फिर भी ठंड लगती ही लगती है। तो फिर मैं थोड़ा स्लो चलाती हूँ स्कूटी को, कि या तो मैं सोचती हूँ कि जल्दी जल्दी थोड़ा काम कर लूँ, ताकि फिर मैं आगे जब रोनित को स्कूल को छोड़ने जाऊँ तो मुझे ज़्यादा भागा दौड़ी ना करनी पड़े। तो मैं बिना टाइम गवाए, अब आप लोग देख रहे होंगे ये 4 का डब्बा, ये रात को मैं बोल रही हूँ ना मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो 4 के बिना मेरे से खाना नहीं खाया जाता है। 4 के बिना मेरे को अगर सूखी सब्जी खानी, तो मैंने सोचा था कि रात को मैं वो सब्जी और चपाती खा लेती हूँ, चावल नहीं खाती हूँ। जब मुझे कोल्ड हुआ है तो मेरे को ना रात को चावल और चपाती और सब्जी खाना बहुत बुरा लगता है। मेरे से रात को चपाती नहीं खाई जाती, मैं भूखी रहती हूँ फिर। तो फिर मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं, तो फिर मैंने अचार के साथ खाई थी वो चपाती और सब्जी थोड़ी सी। तो मेरे से बड़ी मुश्किल से 2 चपातियाँ खाई गई थी। ऐसे मैं 4-5 खा ही लेती हूँ, बट बड़ी मुश्किल से मैंने 2 खाई थी। तो फिर 4 का डब्बा यहीं पे रह गया था। तो चलती हूँ, अब करती हूँ रसोई का काम। मुझे गोभी के परांठे बनाने, तो गोभी को करती हूँ मैश, क्रश करती हूँ उसको, मैश या क्रश जो भी बोल लो आप। अभी तो मेरे दिमाग में भी वर्ड्स नहीं आ रहे कि क्या बोला जाता है। और आटा मैंने गूथा हुआ है और बाकी मैंने करा हुआ है, बस उसको मैश करती हूँ और बनाती हूँ जल्दी जल्दी।